विश्व भर में वक्खो वक्ख धर्मां नाल संबंधित लोग अपो अपने रीति रिवाजां अनुसार अपने त्यौहार मनाउंदे ने। इस विच इस्लाम धर्म दे मनन वाले भी दुनिया के हर कोने च वसे होए ने। इस नूं मनन वाले भावें किसी भी खिते विच वसदे होण अपने त्यौहारां ते इबादतां नूं समय समय ते भेजे नबी पैगंबरां राही दर्शाए रस्ते अनुसार मनाउंदे आ रहे ने। पूरी दुनिया विच अज ईद उल जुहा नूं धूमधाम नाल मनाया जा रहा है। गल जेकर मलेरकोटला दी कीती जाए तां मलेरकोटला विच मुस्लिम भाईचारे वल्लों इह त्यौहार मनाया गया। कोरोना महामारी तों बाद अज मलेरकोटला शहर दीआं मस्जिदां ते ईदगाहां विच लोकां ने नमाज अदा कीती। मुस्लिम लोकां ने प्रशासन दा धन्नवाद कीता कि अज कोरोना महामारी तों बाद ओह इत्थे नमाज अदा करन लई पहुंचे होए ने। ਭੋਗ ਤੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬੋਲ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਜੌਬ ਦਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਕਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਰੂਫ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿਖਾਓ ਕਿ ਹਾਂ ਕਰੋਨਾ ਨਾਲ ਹੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਝੂਠ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬੋਲਾਂਗੇ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਹੀ ਸੀ ਜੋ ਜੌਬ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਹੁਣ 8-9 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਕਮ ਦਾ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਸਤੇ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ, ਮਾਂ ਬਾਪ, ਪਤਨੀ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਤਰ ਸਹਾਰਾ ਇਕਲੌਤਾ ਕਮਾਊ ਪੁੱਤ ਸੀ ਸ਼ਹੀਦ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ, ਜੋ ਕਿ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੀ ਅਜੇ ਵੀ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਤਰਸ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ? ਅਮੀਰ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਇਹ ਬੱਚੇ, ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਸੰਪਤੀ ਦੇ ਮਾਲਕ, ਕੀ ਇਹ ਲੋਕ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤਰਸ ਦੇ ਪਾਤਰ ਨੇ? ਪੰਜਾਬ ਮੰਗਦਾ ਜਵਾਬ। ਅੱਜ ਦਾ ਈਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਨ ਹੈ। ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਇਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵਧੀਆ ਰੱਖੇ। ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੀਏ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਚਾਅ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਈਦ ਬੜੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਦਿਲੋਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਨ, ਹੁੰਮ ਆ ਕੇ ਆਏ ਹਨ। ਅਤੇ ਕੋਵਿਡ ਦਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਬੜਾ ਬੜਾ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਨ ਹੈ, ਬੜਾ ਮੁਕੱਦਸ ਦਿਨ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ। ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਈਦ ਦਾ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਲਈ, ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਇਹ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿਨ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਬਣਿਆ ਰਹੇ। ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇੱਥੇ ਦੀ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਹੋਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, UP ਜਾਂ ਹੋਰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਦੀ ਮਿਨੋਰਟੀ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ, ਭੈਣ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਇੱਥੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੀ ਈਦ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਚੀਜ਼ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਸੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਹਰ ਤੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਸਤੇ 'ਚ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠ ਹੋ ਕੇ ਈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਈਦਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਸਕੀਏ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਵੀ ਔਰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਦੇ ਗੱਲ ਜੇਕਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਈਦ ਉਲ ਅਜ਼ਹਾ ਹਰ ਸਾਲ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸਲ ਇਸਮੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਜੋ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆਂ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਪੂਰੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕੇ ਸਭ ਸੇ ਬੜੇ
नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इब्राहिम हैं, तो उनकी याद के तौर पर हज़रत इस्माइल उनके बेटे थे। एक लंबी तारीख है ये। असल चीज़ इसमें यह है, आदमी को इससे सबक ये मिलता है कि आदमी अपने आप को कुर्बान कर दे अपने पैदा करने वाले के हुक्म पर। जैसा पैदा करने वाला कहे ऐसा इंसान करे। असल इसमें ये हमें ये इससे सबक मिलता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइशें आईं और हज़रत इब्राहीम अब आजमाइशों पे पूरे उतरे, तो ये इसलिए मनाया जाता है। और इसकी पीछे सिर्फ यही है कि इक्तिसादी, माशी और मजहबी एतबार से इंसान अपने पैदा करने वाले की मान के ज़िंदगी गुजारे और पूरी इंसानियत की सोचे। असल इसमें यह है। ठीक, लोगों के लिए मैसेज यही है कि जैसा कि हज़रत इब्राहीम ने अपनी पूरी ज़िंदगी को अल्लाह के अहकामात पर गुजारा और उनकी मान कर के गुजारा, पूरी इंसानियत को भी अपने पैदा करने वाले की मान कर के ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। जैसे उसके अहकामात हों उन पर अमल करें। बस ये जी, मैं मोहम्मद अनवर और करीबन 60 साल से मैं यहाँ आता जाता आ रहा हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए। यह बकरीद का मौका है और इसमें यह है कि हम इंसानियत के लिए जो भी कर सकते हैं। इस वक्त हालात इतने ख़राब हैं कि हमें इसे गवर्नमेंट के मजाल से बचना भी चाहिए। बीमारी है पूरे दुनिया में फैली हुई है और इससे हमको बचना भी चाहिए और इसे बचाते हम लोग दुआ कर रहे हैं कि जल्दी से रब मालिक करे कि ये बीमारी ख़त्म हो और हम लोग सुकून की ज़िंदगी बसर कर सकें। ये हम सबसे अपील मेरी ये है कि हम ये बीमारी से बचने के लिए हर आदमी कोशिश करे जितना बच सकता है। बीमारी है फैली है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बचाव करना अपना फ़र्ज है। ये हमारी ऐसे आप लोगों से इल्तिजा है सबसे। मोहम्मद दानिश जामा मस्जिद से। आज का जो ईद उल अज़हा का त्यौहार है हमने बहुत ही मिलजुल करके बनाया है और कोविड-19 के लिए जो भी अमवातें हुई हैं पूरे मुल्क में पूरी दुनिया में उनके लिए ख़ास तौर पर दुआ की गई है। यही संदेश है आम लोगों के लिए, अपने मिलजुल कर करें, मोहब्बत से रहें और हर एक दूसरे के साथ में काम आएँ। उधर बठिंडा में भी बकरीद का दिहाड़ा पूरी धूमधाम से श्रद्धा के नाल मनाया गया। मुस्लिम भाईचारे वालों सारे देशवासियों को मुबारकबाद दी गई है। देशवासियों ने ईद मौके मुस्लिम भाईचारे को बधाइयां दित्तियां ने। ईद के शुभ मौके पर मैं सारे भरावों को ईद की लख लख मुबारकबाद दिना ते सारे अगे परमात्मा अगे अल्लाह अगे अरदास करदा कि इस मौके पर सारे सानू अपना आशीर्वाद दें ता कि साडे विच इक भाईचारक सांझ बने, सारे दे परिवारों च खुशियां रहे, साडा देश, साडा समाज, साडा सूबा तरक्की कर सके। ये सारे दी शुभकामनावां दे अगे असीं अज इत्थे दरगाह दे विच इकट्ठे होए हैं, अपने सारे भरावां नूं मिले हैं, उन्हां नूं ईद मुबारक कही है ते आउण वाले समें दे विच असीं सारे जणे मिलजुल के रल मिल के एक वधिया बेहतर समाज की सरजना कर सकीए। साडी अल्लाह अगे यही अज अरदास रही। अज असीं चादर भी जिहड़ी है दरगाह दे विच चढ़ाई है ते नाल अरदास कीती है, शुभकामनावां मंगियां परमात्मा तो कि साडे समाज दे विच इक भाईचारक सांझ जिहड़ी है बनी हुई वह कायम रहे। मुहम्मद अशरफ आ जी मेरा नाम, मैं इत्थे इंचार्ज हाँ दरगाह उबलीक मस्जिद बड़ी जामा मस्जिद इंतजामिया प्रबंधक कमेटी वालों। सब तो पहला मैं पूरे देशवासियों ये ईद उल अजहा के मौके पर मुबारकबाद पेश करदा। सारे घर रब खुशियां बरकत देवे, उन्होंने खुशियां के खेड़े लावे और उन्होंने सेहतयाब रखे। और अज का दिन का एक मैसेज यही है साडा भी सब दे घर दे विच रब इस ईद के मौके पर खुशियां के खेड़े लावे और उन्होंने सेहतमंद रखे। तो कोरोना वायरस की बीमारी है जिहड़ी असीं दुआ भी की आ, रब दे अगे अरदास भी की आ भी जिहड़ी ये बीमारी ना मुराद बीमारी चल रही है इस नूं रब इस तो सानूं निजात दे ते इस बीमारी नूं खत्म करे। इतिहास यदा यह है जी, ये ईद का त्यौहार है जिहड़ा साडे पैगंबर हुंदे सी पहला जेडे धर्म गुरु से साडे, उन्होंने सुपना आया सी भी तुसी मेरे राह ते की कुरबान कर सकते हो आपकी सब तो प्यारी चीज़। तो उन्होंने सलाह मशवरा किया आपके यारां दोस्तां दे नाल घरे परिवार नाल भी मैनू सुपना आया रब वालों भी मैं सब तो प्यारी जिहड़ी मेरी चीज़ किनू कुरबान करा। उन्होंने मन दे विच पहला ख्याल आया कोई बकरे दा आया कोई जानवर दा आया, पर उन्होंने किसी ने राय दी सब तो प्यारी चीज़ की आ तेरी। तो फिर उन्होंने ये उन्होंने घर डिसाइड किया भी सब तो प्यारा मेरा बेटा मैनू भी इनू मैं रब के राते कुरबान करा। तो उन्होंने उसकी कुरबानी देने लई उन्हों जदों ही जंगल दे विच लैके गए तो उस जदों उन्होंने छुरी चलानी चाही तो उत्थे दुंबा आ गया सीगा
जिन्हों की बकरा भी कहा जाता, तो उस दिन तो ही बकरा ईद का त्यौहार मनाया जाता। उत्थे गल जेकर लुधियाना की जामा मस्जिद की जाए तो ईद मौके वड्डी तादाद च पुजे लोगों ने नमाज अदा की। इस मौके शाही ते नायब शाही इमाम ने लोगों के नाम संदेश जारी किया ते कहा कि अज कुरबानी का दिन है। इसनों बकरीद भी कहा जाता है क्योंकि अज के दिन सिर्फ जानवर की कुरबानी का दिन नहीं सगों अपनियां माड़ियां आदतों की कुरबानी का भी दिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू कर दें अल्लाह ताला दे नाम तो जो बड़ा मेहरबान ते निहायत रहम करने वाला। आज लुधियाना की इतिहासिक जामा मस्जिद विखे शाही इमाम मौलाना हबीबुर रहमान साहब लुधियानवी ने ईद उल जुहा जिन्हों असी बकरा ईद कहने पंजाबी उहदी नमाज जिहड़ी है अदा करवाई है। ईद उल जुहा का सुनेहा जिहड़ा है बहुत सारे लोगों नूं घट इलमी की वजह नाल लिया कि शायद बकरा कुरबान करने असी ईद उल जुहा कहने। कुरबानी एक सुन्नत है और एक रसम है जिहदी अदायगी फर्ज की गई, लेकिन इहदे पिछे जिहड़ा सुनेहा है वह सुनेहा जिहड़ा है याद रहे, वो सुनेहा नूं इंप्लीमेंट किया जाता रहे, लोग नूं उहदे ते चलते रहन तां ईद मनाने। वो सुनेहा पहला सुनेहा तो यह है कि जब तुहाडे रब वल्लों तुहानूं हुक्म होवे कि तुसीं कुरबानी दिओ ते तुसीं अपनी महबूब चीज़ यानी जिहड़ी तुहानूं ज़्यादा महबूब होवे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपना पुत्र दिता और उस तो बाद लोगों सब तो ज़्यादा कीमती चीज़ पहले दौर च जानवर लगते सी, मवेशी सब तो कीमती सी। हुण भी जदों जानवर लैण जाईदा लखां रुपए की उहदे जे कीमत ते उह लिता जांदा ते दौलत महबूब है। खुदा का हुक्म है भी अपनी महबूब चीज़ कुरबान करो ताकि तुहानूं आदत पवे कुरबानी देने की। फिर कुरबानी कादी देनी है जी? इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे जिहड़े बेटे सी इस्माइल, जद उन्होंने कहा पुत्र तेरी कुरबानी देनी है। तो इस ईद का दूसरा सुनेहा यह है कि जे खुदा लई कुरबानी देनी है पहला माँ बाप दे लई रज़ा शामिल होनी चाहिए होती। जब माँ बाप की रज़ा शामिल हो जाएगी तो फिर वह कुरबानी कबूल हो जाएगी। तीसरा सुनेहा ये है कि उन्होंने माँ ने भी कहा कि कोई नहीं पुत्र अपने प्यो के कहने कुरबान हो जा, यानी मियाँ बीवी का आपस च कोई चीज़ कुरबान करने के लिए एक दूसरे के नाल एक अच्छा मजबूत रिश्ता जिहड़ा है वो इस ईद का सुनेहा है। ये ईद का असल सुनेहा यह है कि असी अपनी अणख अपनी मैं जिहड़ी है जिहदी वजह नाल साडे रिश्ते टुट गए, जिहदी वजह नाल साडा पड़ोसी साडे तो छुट गया, साडे सके शरीके छुट गए, साडे यार दोस्त बचपन के छुट गए और असं ये सोचते हैं कि वह सानू सलाम करेंगे फिर असी सलाम करांगे। तो यह ईद सानू सुनेहा दिंदी कि अपनी मैं कुरबान करो। और इस्लाम ने कहा कि तुहाडा पड़ोसी, हुण पड़ोसी का अपने धर्म का नहीं हुंदा, पड़ोसी अपनी जात का भी नहीं हुंदा, अपनी बरादरी का भी नहीं हुंदा। इस्लाम कहिंदा पड़ोसी किसी भी मजहब नाल ताल्लुक रखता होवे अगर उहदे नाल नाराजगी है तो तुसीं अपनी मैं मार के पहला उहदे बूए नूं खड़काना है, उहदे नाल नाराजगी दूर करनी है। यह ईद सुनेहा दिंदी है अपनी मैं कुरबान करन दा, अपनी झूठी शान कुरबान करन दा, अपनी आकड़ कुरबान करन दा ते उहदे नाल नाल मुहब्बतां वंडन दा, ताकि असी इस कुरबानी दे मौके ते इस गल दा प्रण करिए कि साडा देश, साडी कौम, साडा समाज अगर सानू कदी कुरबानी दे लई आवाज़ देवेगा तो असी अपनी कुरबानी पेश करांगे। धन्यवाद जी।